अगर आपके भी फ़ोन की कम आवाज़ है और आप उसे फुल करने पर भी आपको कुछ नहीं सुनाई देता तो आप परेशान हो जाते हो। आप परेशान मत होइए, आपके बारे न्यू वीडियो में स्वागत। लेकिन उससे पहले आप माँ और पैसों में किसे चूज करेंगे? माँ को चूज करने वाली वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जोर से कर देना। माँ के आगे इन पैसों का क्या ही मूल्य है, वीडियो के एंड तक देना क्योंकि इसका एंड बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। तो चलिए अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। यह देखिए, हमें कुछ इस प्रकार से बेलनाकार आकार में ये ले लेना है। इस गत्ते का होता है ये। गत्ते ले लेने के बाद उसके ऊपर कट मार के उस पर आपका पसंदीदा पेंट कर देना है। पेंट करने के बाद हमें 2 डिस्पोजल ले लेने हैं। 2 डिस्पोजल लेने के बाद हमें उस गोले कार में फिट कर देना है। फिट करने के बाद हम उसमें फ़ोन रख सकते हैं और इसमें आवाज़ बहुत ही लाउड हो जाती है।